दोस्तों आज की ये जो वीडियो देख रहे हैं ये इंडक्शन चूल्हे के ऊपर है। इंडक्शन चूल्हे में कई बार सिंपल छोटी छोटी प्रॉब्लम्स आ जाती है जिसे सिर्फ हमें पता नहीं होती है, जिस कारण से हमें प्रॉब्लम भारी लगती है। आज की वीडियो में बताऊंगा कई बार नॉर्मल छोटी सी प्रॉब्लम इंडक्शन चूल्हे के ऊपर आ जाती है, जो कि यहाँ पर इंडक्शन चूल्हा जो देख पा रहे हैं इसमें इस प्लग को बिजली की बोर्ड में लगाने के बाद सिर्फ आवाज कर रही है, लेकिन इसके बटन्स काम नहीं कर रहे हैं, चालू नहीं हो रही हैं। तो प्रॉब्लम्स क्या है इस वीडियो में दिखाएंगे, बिल्कुल लाइव प्रूफ, ताकि अगर आपके इंडक्शन चूल्हे में भी कहीं इसी तरह की प्रॉब्लम्स आ रही होंगी तो आप भी सॉल्व कर सकते हैं अपने ही घर पर बिना किसी टेक्नीशियंस की हेल्प से। काफी सिंपल सरल तरीके, चलिए देखते हैं। तो ये है प्लग वायर। अब यहाँ पर लेते हैं हम बिजली की बोर्ड। इस बिजली की बोर्ड में देखिए मैं लगाया प्लग, यहाँ पर स्विच को ऑन करता हूँ। देखिए स्विच बंद किया, ऑन किया, देखा क्लिक किया, ये देखिए क्लिक किया, आवाज तो आती है लेकिन यहाँ पर कोई भी बटन्स काम नहीं करते हैं। देख रहे हैं आवाज तो आ रही है लेकिन कोई भी बटन यहाँ पर काम नहीं करते हैं। तो अगर आप टेक्नीशियंस नहीं हैं तो आपको लगता है यार आपके इंडक्शन चूल्हे में भारी कोई प्रॉब्लम्स आ गई है, लेकिन नहीं, कई बार काफ़ी सिंपल छोटी छोटी प्रॉब्लम्स रहती है जिसे आप खुद ही सॉल्व कर सकते हैं। चलिए मैं इस वीडियो में बताता हूँ कि क्या प्रॉब्लम कई बार होती हैं। 1 2 3 4 5 6 स्क्रू को निकालने के लिए सिंपल टेस्टर या फिर पेचकस की मदद ले सकते हैं, जिसमें आप स्क्रू खोल सकते हैं। मैंने इस वीडियो में दिखाने के लिए इसकी स्क्रू को पहले ही खोल दिया है। फिलहाल अभी मैं इस प्लग को यहाँ से हटाता हूँ ताकि करंट लगने का चांस नहीं लेंगे। अब इसकी अंदर के पार्ट को खोलते हैं। ये देखिए अंदर के पार्ट खोलते हैं, कैमरा छोटा करते हैं ताकि सारी चीज़ें आपको दिखेंगी। अंदर के पार्ट खोलने के बाद जब आप इसमें देखते हो कि पूरी चीज़ें आपको ठीक लगती है, यहाँ पर प्लेट ना जली है, ना मोटर कहीं से कुछ हुई है, ना यहाँ से कोई प्रॉब्लम है, फिर भी क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि आपकी इंडक्शन चूल्हा चल नहीं रही है, सिर्फ आवाज़ आ रही है। दोस्तों देखिए अक्सर प्रॉब्लम कई बार होती है इसकी लीड वायर। ये लीड वायर देख पा रहे हैं, कैमरा जूम करते हैं आपको आसानी से दिखेंगे। देखिए ये जो लीड वायर है, लूज कनेक्शन या फिर लीड वायर में किसी कारणवश कनेक्टिंग ठीक से नहीं होती, जिसकी वजह से ये देखिए मैं इसको हटा देता हूँ लीड वायर को, फिर चालू करते हैं। मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा इस वीडियो में। ये देखिए इसको मैं बिजली की बोर्ड पर लगाता हूँ। देखिए क्लिक तो करता है लेकिन यहाँ पर चलता नहीं है। अब देखिए मैं इस लीड वायर को पूरी अच्छे से थोड़ा सा ठीक ठाक करके लगाते हैं। ये देखिए थोड़ा झाड़ फूक देंगे इसको। अब हम इस प्लग में इसको लगाते हैं। देखिए ये देखिए ये लगा दिया ठीक से। इसके बाद हम इसके डिस्प्ले देखते हैं। इसको बिजली की बोर्ड पे चालू करते हैं। बिजली की बोर्ड है, ये प्लग वायर लगाया, स्विच ऑन किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी डिस्प्ले आ चुकी है। फिर स्विच को ऑन करते हैं तो इंडक्शन चालू हो जाती है। देख पा रहे हैं दोस्तों इंडक्शन चालू हो जाती है। तो काफ़ी सिंपल, कई बार इसी तरीके से छोटी छोटी प्रॉब्लम्स आती हैं जो कि सिर्फ आपको नहीं पता होती है, जिसके कारण से प्रॉब्लम भारी लगता है। तो मैंने इस वीडियो में बताया इसी तरीके से लूज कनेक्शन कांटेक्ट की प्रॉब्लम होंगी तो पिन को एक बार खोले, लगाएं, चेक करें। देखिए कई बार तार काट देती हैं, जिसको वायर को कलर से कलर मिलाकर जोड़ सकते हैं और आपकी इंडक्शन चूल्हा चालू हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर से लाऊंगा नई वीडियो। हमारी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। फिर से मिलेंगे दूसरे वीडियो में।